हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? मैं आपका दोस्त ज़ियाउल हक। आज हमारे पास ये गाड़ी आई है एक्सेंट 2017 मॉडल है। इसमें प्रॉब्लम है, चेक लाइट जल जाता है और बहुत मामूली सा जो है मिस फायरिंग रहता है, पता भी नहीं चलता है, इतना कम रहता है। बस ये चेक लाइट जल जाता है जिससे मालूम पड़ जाता है कि कुछ ना कुछ तो है। अभी फ़िलहाल लाइट तो है नहीं और हम स्कैनर लगा के जो है स्कैन किए हैं तो ये लिखा है रैंडम मल्टी सिलेंडर मिसफायर डिटेक्टेड है और 4 नंबर है और 3 नंबर है। अभी कोड क्लियर करने के बाद ये आया है। इसके पहले चारों था, 1 2 3 4 सभी थे। तो अभी प्रेजेंट में कौन कौन मिसफायर कर रहा है हमें ये देखना है और इसको पता लगाना है एक्चुअली प्रॉब्लम है क्या। तो अभी हम लाइव डाटा में देख लेंगे। तो अभी हम जो है इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, 1 2 3 4 चारों को सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से हमें पता चल जाएगा कि मतलब कौन कौन सा मिसफायर है। फ़िलहाल देख सकते हैं आप, 4 नंबर जो है 3 बार मिसफायर कर चुका है। ये बढ़ते ही जाएगा जैसे जैसे मिसफायरिंग होगा। देखो 1 नंबर भी आ गया, 4 बार मिसफायर हो चुका है और 2 नंबर भी 1 बार हो चुका है। इतने से ही जो है चेक लाइट जल जाता है, बाकी और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो अब मैं आपको बता दूं, इसका जो है, रुको हम बाहर जाके दिखाते हैं। यह है इसका इंजन। इसको जो है हमने प्लग भी चेंज कर लिया है, ऑयल भी चेंज करके देख लिया है, इंजेक्टर भी चेंज करके देख लिया है। अब इसके बाद 2 ही चीज़ बचता है, हेड के वॉल या फिर इंजन का ECU जो है ये होगा। अब यही 2 चीज़ है जो हम खोल के देखने वाले हैं अभी फ़िलहाल। तो अब हम सबसे पहले जो है इसका हेड खोलेंगे। हेड खोलने के बाद देखते हैं वॉल कितना लीकेज है कि नहीं है। उसके बाद ही हम जो है ECM पे हाथ लगाएंगे। लेकिन हम सबसे पहले जो है हेड को खोल लेंगे। हेड को खोलने के बाद जो है हम वॉल को चेक करेंगे लीकेज है कि नहीं। बाकी जो है हम दूसरे पार्ट में दिखाएंगे। दूसरा पार्ट देखने के लिए वीडियो को लाइक करना और चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करना, ताकि जैसे ही मैं दूसरा पार्ट अपडेट करूं आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।